क्या आप जानते हैं छींक दबाना कभी कभी जानलेवा भी हो सकता है? ऐसे ही साइंस के शॉकिंग फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। दरअसल छींक को रोकने पर नाक और मुंह से निकलने वाली हवा दब जाती है। ये दबाव हमारी आंखों, कान और यहाँ तक कि दिमाग की नसों तक पहुंच सकता है। वैज्ञानिकों ने पाया है कि छींक दबाने से कभी कभी कान का पर्दा फट सकता है, आंखों की नसें टूट सकती हैं और रेयर केसेस में ब्रेन हेमोरेज भी हो सकता है। तो अगली बार छींक आए उसे रोकिए मत, वरना छोटे से स्नीज का साइंस एक्सपेरिमेंट बड़ी मुसीबत बना सकता है। Thank you.